तो हेलो दोस्तों, मैं अंशुक हूँ और आज आप मेरा चैनल देख रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि 10,000 के बजट में, जो कि है $150, उसमें 10,000 $150 के बजट में आप एक अपना अच्छा पीसी कैसे बिल्ड कर सकते हैं और उसमें गेम्स कैसे खेल सकते हैं लो सेटिंग्स पे। तो भाई ये वीडियो देखते रहो, तुम्हारे लिए ही है। और अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ठोको जरूर। ठीक है। ये अभी मैं थोड़ा नया नया हूँ यूट्यूब पे, तो मैं उतना तो नहीं बोलूँगा, कोई एम तो नहीं दूंगा, पर कुछ टाइम के बाद दूंगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो पहले बता दो, प्रोसेसर और उसका फ़ैन अपने को अलग अलग लेना पड़ेगा। जो प्रोसेसर रहेगा वो ₹460 का मिलेगा। कोर, चलो मैं मॉडल नेम पूरा पढ़ के बताता हूँ। कोर 2 डियो E8500, ड्यूअल कोर प्रोसेसर, 3.16 गीगाहर्ट्ज, 6 एम L2 कैचे, 1333 मेगा हर्ट्ज, SB LGA 775। तो सिंपल सी बात है। इसका जो सॉकेट है उसका एक 7 LGA 775 कोड है। और ये जो है ये हमें 460 का मिल जाएगा। तो और ये इसकी एक फैक्ट है, ये तो इंटेल पे नंबर 1 बेस्ट सेलर है ये। और अब हम लेंगे फैन, प्रोसेसर का फैन। तो सीपीयू कूलिंग फैन सॉकेट LGA 775, कूलर ब्लैक कलर का रहेगा और ये मिलेगा हमें कुछ ₹213 का। और अब हम जाएंगे मदरबोर्ड पर। तो अब प्रोसेसर हो गया, प्रोसेसर का फैन हो गया, अब हम मदरबोर्ड दिखेंगे। मदरबोर्ड लेंगे हम जेब्रॉनिक्स की मदरबोर्ड ZEB G31 सॉकेट 775। तो ये मदरबोर्ड की प्राइस है ₹1979। बढ़िया मदरबोर्ड है जेब्रॉनिक्स का, मीन्स ओके ओके चल जाएगा, बढ़िया है। मज़ा आ जाएंगी आपको। मज़ा तो नहीं, उतनी मज़ा नहीं जैसा मैंने 32,000 के पीसी में बताया था, पर आपको अच्छी मज़ा आएंगी। अब रैम है हमारे पास किंगस्टोन की वैल्यू रैम, KVR 800D 22961, नहीं नहीं 6/2G 800 मेगा हर्ट्ज DDR2। तो चलो सिंपल में बता देता है, ये कोई DDR2 रैम है अपने हमारे पास। और नहीं कि ये 2 GB की रैम है। और जो हमारी मदरबोर्ड है वो 4 GB तक का सपोर्ट करती है। तो हम नहीं क्या, ये ₹574 की 2 रैम ले लेंगे, क्योंकि बजट भाई थोड़ा टाइट है ना। मेगा हर्ट्स भी थोड़ा अपन इंक्रीज कर पाते थे। 1148 पे हमको पड़ जाएंगी दोस्तों रैम। अब चल जाते हम हार्ड ड्राइव के तरफ। तो हम सेगा 80, चलो छोड़ दो। साटा इंटरनल डेस्कटॉप हार्ड ड्राइव, 500 GB स्टोरेज कैपेसिटी। और भाई इसकी अरे यार, मुझसे गलती हो गई। मैंने, चलो छोड़ो, कुछ ये 1,500 तक की आएंगी, दे 1900 वगैरह तक। मैंने जो अपने इसमें वो मेंशन नहीं कर पाया। चलो आप रफली एक फिगर पकड़ लेना, आपको स्क्रीन पे तो दिख ही रही होंगी इसकी प्राइस। चलो अब भाई गेम खेलना है ना, इतने इसमें क्या गेम खेलेंगे अपन। अपने को लगेगा अब ग्राफिक्स कार्ड। तो दोस्तों ग्राफिक्स कार्ड अपन लेंगे जोटैक का GeForce GT 17 1 GB का है ये। मजा तो नहीं आएगा उसका, पर 1 GB में चला लेना। और DDR3 है वगैरह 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 वगैरह। इसकी कीमत थोड़ी ज़्यादा है, 2948। और जो कि हमारे प्रोसेसर और मदरबोर्ड को सपोर्ट करती है ये ग्राफिक्स कार्ड। और अब है हमारी पावर सप्लाई। तो अब हम फॉक्सिन की FPS 812 वोल्ट DC। अब आप सोच रहे होंगे क्या हो गया इस बंदे को, इतनी महंगी पावर सप्लाई क्यों चूज कर लिया। भाई मेरे भाई, थोड़ा अगर अपने को फ्यूचर में अगर अपग्रेड करने की इच्छा है, तो भाई अपन, मैं समझ रहे हो ना आप, पूरे कनेक्शन वनेक्शन ये
आगे पीछे करके ये करना पड़ेगा, इसलिए पहली 1,000 वगैरह की ऐसे ऐसे प्राइस की ले लो, बढ़िया है, चल जाएंगी। और अगर आप कैबिनेट को भी इंक्लूड करके चलते हो तो कैबिनेट पे आप ज्यादा ज्यादा 600 रुपये खर्च कर दो और विथ कैबिनेट हो जाएगा ये 10,063 रुपीज का, बस मतलब 10,000, रफली 10,000 रुपये पकड़ लो। अगर आप बिना कैबिनेट के, अगर आप कहीं से सेकंड हैंड कैबिनेट या कहीं से जुगाड़ कर लेते हैं, आपके पास पुराना कैबिनेट है, तो आपको बस 9,500 लग जाएंगे। तो भाई मेरी यही कहानी थी, मैं आपको यही बताना चाहता था कि ये 10,000 का पीसी बहुत बढ़िया है, इसमें आप लो सेटिंग्स में गेम्स खेल सकते हो आराम से। एक्सपेक्टेशन आप उतनी ज़्यादा मत करो, क्योंकि ये 30,000, सॉरी 30,000 जितना ये नहीं देगा, क्योंकि 30,000 वाला जनरली गेमिंग के इसमें उसको एंट्री लेवल कहते हैं। आप इसमें गेमिंग कर सकते हो, यूज़र कुछ काम कर सकते हो अपना, वगैरह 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 ये सब कर सकते हो, पर आप ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करो। और थोड़ा 1-2 घंटा लेट हुई ये वीडियो, मुझे पता है गलती है, पर क्या कर सकते हैं, मेरा वाईफाई भी उतना मुझे साथ नहीं देता है। चलो आप मुझे साथ दे दो, सब्सक्राइब की बटन को, मतलब क्या करो, क्या बोलूं, हथौड़ा लेके उस पे पीट डालो, सब्सक्राइब ठोको ही ठोको, और शेयर कर दो अपने जो गेमिंग फ्रेंड्स हैं उन लोगों के साथ, और लाइक ज़रूर करना है वीडियो को। तो चलो मैं अब आपको अगली वीडियो में मिलता हूँ। सब्सक्राइब को ठोको ही आप, प्लीज़ ठोक दो सब्सक्राइब को, क्या कर सकता है ये अकेला बंदा। चलो ठीक है, बाय। सब्सक्राइब को ज़रूर ठोकना बस। दोस्तों मैं आप लोगों को लास्टली एक बात बता देना चाहता हूँ कि जो, अगर आप मैंने पार्ट्स के लिंक तो दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, बट ये डिस्क्रिप्शन के लिंक्स पे मत रिलाय करना आप, क्योंकि आपकी जो रिक्वायरमेंट्स है शायद वो दूसरी हो सकती है। तो मेरी एक सलाह यही रहेगी कि आप अपने एक्सपर्ट या किसी पास के दुकानदार, कंप्यूटर के दुकानदार के पास जाए, या किसी को ज़्यादा समझ में आता है, जिससे ज़्यादा समझ में आता है उससे थोड़ा ये ले ले पहले कि मैं ऐसा कर सकता हूँ कि नहीं तो फिर आखिरी में तो आपका ही लॉस होगा ना। मीन्स समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो भाई बस तय कहना चाहता था मैं कि आप डिस्क्रिप्शन पे मत ज़्यादा रिलाई कीजिए, ऑफलाइन स्टोर्स में भी जाके देखिए, शायद से वहाँ आपको थोड़े कम प्राइसेस में मिल सकता है। तो बस यही कहना था, चलो ठीक है, बाय।